रुको, अगर तुमने ये साउंड सुन लिया ना तो तुम 1% हो। अब वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ाओ और ध्यान से सुनो। क्या तुम्हें ये हाई फ्रीक्वेंसी आवाज सुन रही है? अगर नहीं सुन रही तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, तुम भी 99% लोगों में हो जो ये साउंड टेस्ट फेल कर देते हैं। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हमारे कान हाई फ्रीक्वेंसी साउंड सुनना बंद कर देते हैं। इसलिए बच्चे ये साउंड सुन लेते हैं और अडल्ट्स नहीं। कमेंट करो, सुन पाए या फेल, और देखो तुम 1% में हो या 99% में।